के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो में कमेंट करके हमें लाजमी तौर पर बताइएगा कि आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद हैं। उम्मीद करते हैं सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। वेवर आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर नादर हुसैन नादर ब्लोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। बेसिकली ये जानवर भेज रहा हूँ मैं रावलपिंडी हरिपुर में डॉक्टर हारून साहब के पास। अल्हम्दुलिल्लाह 32 जानवर है टोटल, जिसमें 2 ब्रीडर और 30 फीमेल हैं। गाड़ी भी आ चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। ऑनलाइन मेरा सौदा हुआ है दोस्त से। अल्लाह के फजल करम से जो चीज़ दिखाई है वो दी है। और मैं आपको फ्रंट कैमरे से दिखा रहा हूँ और बाकी अल्हम्दुलिल्लाह निशानी के तौर पे मैं नाम लिखूंगा नादर ब्लोच कोट फार्म कुछ जानवरों पे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम जानवर गाड़ी पे लोड करेंगे। आपने मेरी वीडियो तसल्ली से देखनी है, वीडियो एंड तक देखनी है, कमेंट में अपनी राय ज़रूर देनी है और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर और लाइक करना। अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह हर क्वालिटी का जानवर मिलेगा आपको नादर ब्लोच कोट फार्म पे। मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस नादर ब्लोच कोट फार्म है। और ये जानवर आप दोस्तों के आंखों के सामने अल्हम्दुलिल्लाह। और ये ब्रीडर खड़ा हुआ है, ये देखिए बीतल में। और दूसरा ब्रीडर मैं आपको दिखाता हूँ, सामने करें यार। और दूसरा ये ब्रीडर है माशाल्लाह, ये देखिए राजनपुरी में। और ये देखिए ये भी ब्रीडर है। ये देखिए दांतों में ये 2 दांत है, जो बीतल वाला है वो दांतों में खीरा है। और अभी मैं फ्रंट कैमरे से दिखा रहा हूँ, बाकी आपको बैक कैमरे से दिखाते हैं। तो जानवर हम किस तरह ऑनलाइन भेजते हैं मुकम्मल आपको डिटेल देंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह के फजल करम से जो चीज़ दिखाता हूँ वो देता हूँ। और जब भी आपको अल्हम्दुलिल्लाह जानवर ज़रूरत हो तो आप इजी हो के नादर ब्लोच कोट फार्म से रजू करें, रब्ता करें और मेरे फार्म का विजिट करें। मुंदरू का मास्टरमैन और हर तरह हर क्वालिटी का बकरा बकरी मिलेगी तो आपको नादर ब्लोच कोट फार्म पे मुनासिब प्राइस पे। अभी टाइम देखिए, रात का टाइम हो चुका है, तकरीबन कोई 9 का टाइम हो चुका है। और दोस्त से मेरा सौदा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। कल परसों मैंने वीडियो अपलोड की थी तो दोस्त ने ये मुझसे अल्हम्दुलिल्लाह 30 जानवर 2 बकरे और 30 फीमेल 2 ब्रीडर टोटल ये 32 पीस अल्हम्दुलिल्लाह। और एक एक जानवर हम गाड़ी पे लोड करेंगे, एक एक के ऊपर निशानी। वैसे तो थोड़ी सी सार पे मैंने लगा दिए दोस्त को दिखाने के लिए। और मजीद भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं निशानी लगाऊंगा और नाम के हवाले से नादर ब्लोच कोट फार्म लिखूंगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक एक जानवर के ऊपर हम निशानी लगाएंगे। आप मेरे साथ जोड़ के रहना और अल्लाह के फजल करम से नादर ब्लोच कोट फार्म कभी आप दोस्तों को मायूस नहीं करेगा। और जो चीज़ दिखाते हैं अल्लाह के फजल करम से वो देते हैं। ये रिज़्क रखना सवाब है, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रिज़्क को रखना, पालना, देखना, सामना सवाब है। आप ऐसा शौक़ अपना ऐसी चीज़ें रखें अल्हम्दुलिल्लाह। आप इसी हो कि मेरे फार्म का विजिट करें। जो दोस्त आ सकते हैं 100 बिस्मिल्लाह, जो दोस्त नहीं आ तो कार को सर्वे साल पाकिस्तान में बाएतमाद इदारा है अल्हम्दुलिल्लाह। और दोस्त से मेरी डीलिंग हुई है 6 लाख की अल्हम्दुलिल्लाह। और दोस्त ने पैसे भी भेज दिए हैं ऑनलाइन। तो हमने जानवर यहाँ से भेजने हैं और हम भी दुआ गो हैं। आप दोस्त से भी रिक्वेस्ट है कि आपने भी दुआ करनी है कि अल्लाह पाक दोस्त के नसीब करे और ये खैर व आफिया से दोस्त के पास पहुँच जाए ताकि हम भी सुरखरू हो जाए अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह इसमें कुछ दाने राजनपुरी में भी है, 5 से 6 दाने, और बाकी अबलग बीतल में है, कुछ मक्खी चीनी भी है। एक एक जानवर आप दोस्तों को दिखाएंगे। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है और वीडियो एंड तक देखनी है, कमेंट में राय ज़रूर देनी है। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तो मैं फ्रंट कैमरे से दिखा रहा हूँ, बाकी आपको अल्हम्दुलिल्लाह बैक कैमरे से दिखाता हूँ। आप मेरे साथ जोड़ के रहिएगा और वीडियो एंड तक देख के मैं आपको बैक कैमरे से जानवर एक एक दिखाता हूँ। और 6 जो है वो राजनपुरी है, 6 मक्खी चीनी है और बाकी अबलग बीतल में है। सीधा करेगी और ये देखिए हम एक एक के ऊपर नाम लिख रहे हैं, निशानी लगा रहे हैं। जो वाइट वाली अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए डब्बा लड्डी में क्रॉस होने के काबिल और अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल निहायत मुनासिब प्राइस पे दोस्त को दी है गिफ्ट के तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह। और ले आए बाकी जो वाइट वाली है। और अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह हर क्वालिटी का जानवर मिलेगा आपको नादर ब्लोच कोट फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह। मुंदरे का मास्टरमैन, मुंदरी भेड़े चाहिए न्यू फार्मिंग के लिए, जिस तरह जिस क्वालिटी की बकरी चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह आप इसी हो के मेरे फार्म का विजिट करें। और जिस तरह का जानवर भी चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से आपको नादर ब्लोच कोट फार्म पे मिलेगा। आप मेरे साथ जुड़ के रहना अल्हम्दुलिल्लाह।
और आप दोस्तों को कभी नादर बलोच कोट फार्म मायूस नहीं करेगा आप दोस्तों को। तो ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह, और इसके प्रिंट देखिए, प्रिंटों के लिहाज से माशाल्लाह नायाब चीज है। और ये देखिए बहुत ही प्यारा प्रिंट अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम गुदा। और बाकी ले आए यार, ये देखिए प्रिंट वाली है, इसके ऊपर नाम जो लिखूंगा भी सही तो पता नहीं चलेगा, इसलिए जो वाइट है मैं उसके ऊपर डॉक्टर साहब लेकर रहा हूँ, बाकी को मैं छोड़ दूंगा अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए अल्लाह पाक दोस्त के नसीब करे। ये देखिए माशाल्लाह इसमें से कुछ करास भी होगी है। छोड़ छोड़ बाकी को लगाने की पकड़ा। ये देखिए शेरा प्रिंट, हर प्रिंट की बकरी है सलाट में शामिल है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए और जो व्हाइट वाली है इसके ऊपर लिख रहा हूँ, बाकी को मैं छोड़ दूंगा डॉक्टर साहब। सीधा कर। और ये रेज के रखना सवाब है, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। आप ऐसा शौक अपने ऐसी चीजें रखे, इस कारोबार में बरकत है। और अल्हम्दुलिल्लाह बाकी ले आए जो व्हाइट वाली है, ये वाली को सीधा करें। ये देखिए बड़ी बड़ी बकरी अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी डॉक्टर साहब को मैंने आज से 15-20 दिन पहले 8 भेड़ें भी दी है अल्हम्दुलिल्लाह। और नंबर मैं आप दोस्तों को डॉक्टर साहब का दूंगा अल्हम्दुलिल्लाह। आप बिला शक मेरी तहकीक भी कर लेना डॉक्टर साहब से अल्हम्दुलिल्लाह। और तकरीबन जो व्हाइट वाली है सभी पे लग गया अल्हम्दुलिल्लाह। हम गाड़ी पे लोड करते हैं और एक एक जानवर की हम गिनती करेंगे। टोटल ये 32-20 अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक दोस्त के नसीब करे डॉक्टर साहब के। और अल्हम्दुलिल्लाह आपने भी दुआ गो रहना है, हमने भी दुआ करनी है कि अल्लाह पाक दोस्त के नसीब करे। 2 ब्रीडर और अल्हम्दुलिल्लाह 30 फीमेल बकरी है। और ये देखिए कुछ के ऊपर नाम हमने लिख दिया है, और जो व्हाइट कलर में थी, जो बाकी लाल और ब्लैक कलर में शेरा प्रिंट में, उसके ऊपर हमने नाम नहीं लिखा ताकि समझ भी नहीं आएगा और मालूम नहीं होगा जब हम नाम लिखेंगे। और ये देखिए चढ़े यार गाड़ी पे। आप वीडियो मुकम्मल देखें और वीडियो एंड तक देखें और एक एक जानवर आप दोस्तों को दिखाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। गाड़ी भी आ चुकी है, ये देखिए सामने गाड़ी खड़ी हुई है। बुलाओ यार सारे को कर लो। और ड्राइवर भी आपको अल्हम्दुलिल्लाह मैसेज देगा कहाँ से कहाँ जा रहा है और किसके फार्म पे खड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह। ये ड्राइवर साहब आपको मैसेज देगा। जरा बंद करा यार। और नंबर 1 पे ये फीमेल जा रही है, नंबर 1। और ये देखो साजी नंबर 1 और नंबर 2 इसको ऊपर करें यार, करें। पराली भी हमने डाली हुई है, त्रिपाल भी लगा हुआ है गाड़ी पे, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिए। और नंबर 3 ये जा रही है, नंबर 3। और नंबर 3 नंबर 4 पे ये ब्रीडर जा रहा है, नंबर 4। और 4 जानवर लोड हो चुके हैं। नंबर 5 पे ये राजनपुरी जा रही है।
नंबर 5 नंबर 6 पे ये राजनपुरी जा रही है। ये देखिए 6 एक एक जानवर आप दोस्तों को दिखा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। नंबर 7 पे ये जा रही है अबलग में। नंबर 7 नंबर 8 पे ये है। नंबर 8 नंबर 9 पे ये आ रही है माशाल्लाह। और ये देखिए नंबर 9 नंबर 10 पे वो वाइट वाली जा रही है। नंबर 10 जानवर लोड हो गए हैं। पराली सीधी कर यार। और ये देखिए पराली भी हमने माशाल्लाह काफ़ी डाली हुई है। और अल्लाह पाक हमें भी सुरखरू करे, अल्लाह दोस्त के नसीब करे। और ये देखिए नंबर 11 नंबर पे ये जा रही है। नंबर 12 पे ये जा रही है। नंबर 12 मारना है। नंबर 12 और नंबर 13 पे ये आ रही है माशाल्लाह लाल बीतल में। और ये देखिए और नंबर 14 पे आ रही है। नंबर 14 नंबर 15 नंबर पे शेरा प्रिंट में अबलग। और नंबर 16 पे ये है माशाल्लाह अबलग में। और ये देखिए अबलग नंबर 16 नंबर 17। और ये देखिए इसे पांडा भी कह सकते हैं और अबलग भी कह सकते हैं। कितने आ गए? 16 नहीं आ गया। नंबर 17 नंबर 18 पे ये आ रही है। नंबर 18 शेरा प्रिंट में 18 नंबर 19 पे ये आ रही है माशाल्लाह। नंबर 19 और नंबर 20 पे ये है। नंबर 20। अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ। और ये देखिए 21 जाने लोड हो चुके हैं। और नंबर 22 पे ये है 22। और नंबर 23 पे ये जा रही है। नंबर 23 नंबर 24 नंबर 25 नंबर पे ये। और नंबर 26 पे ये ब्रीडर आ रहा है माशाल्लाह। नंबर 26 ये पे ब्रीडर है। और ये मक्खी चीनी है। हम हर वैरायटी की बकरी अलग अलग में रखते हैं। ये मक्खी चीनी मेरी दूसरी साइड पे थी और इसके ऊपर भी मैंने ये देखे निशान तो पहले डॉक्टर साहब को दिखाया था, ओके हो गई। और ये देखिए मक्खी चीनी हम अलग रखते हैं और टैडी अलग रखते हैं, ब्रीडर बकरी अलग रखते हैं, राजनपुरी बकरी अलग रखते हैं, बीतल अलग रखते हैं। ये मेरी अलग थी, ये दूसरी साइड पे थी। तो ये भी गाड़ी पे लोड करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। इसके ऊपर मैंने पहले सार पे निशानी लगाई थी, अब मज़ीद मैं इनके ऊपर नाम लिखता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ जोड़ के रहना। और इसके बाद हम दुआ मांगेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक दोस्त के नसीब करे। और ये देखिए और ये देखिए नंबर 1 छोड़ दो। नंबर 2 पे ये है। ये मक्खी चीनी भी दोस्त ने मांगी अल्हम्दुलिल्लाह। मक्खी चीनी आपको नादर बलोच कोट फार्म पे ही मिलेगी। और 2 नंबर 3 पे ये है। नंबर 3 छोड़। नंबर 4 पे ये आ रही है, ये भी देखिए। नंबर 5 खट्टे कलर में मक्खी चीनी अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए और ये देखिए बाकी नंबर लास्ट पे। टोटल दोस्त ने 32 पीस हमसे मांगे थे अल्हम्दुलिल्लाह। और 32 के 32 से अल्हम्दुलिल्लाह हम लोड कर रहे हैं। 6 मक्खी चीनी में से थे और दो ब्रीडर थे। 5-6 दाने राजनपुरी के थे। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अबलग बीतल आपको दिखाई है एक एक जानवर करके। तो हम ये गाड़ी पे लोड करते हैं। आप मेरे साथ जोड़ के रहना। पकड़ो यार, लोड करो। और ये पकड़े आए, हम दिखाते हैं आपको। और ड्राइवर से भी आपको मिलवाऊंगा, तो गाड़ी का नंबर भी आप दोस्तों को देता हूँ। और नंबर 1 ये मक्खी चीनी जा रही है। नंबर 1 पकड़ाओ यार उनको भी।
नंबर 1। और ये गाड़ी नंबर है, ये भी देखिए, ये गाड़ी नंबर है MNS 2172, ये गाड़ी नंबर है। और ये जानवर पहले वाले लोड है। ये देखिए, ये बीतल बकरा खड़ा हुआ है और ये बकरियां बहुत इजी हो कि जानवर जाएंगे। और तिरपाल भी हमने लगा दिया है। और ये देखिए डबल तिरपाल लगा हुआ है, शापर और तिरपाल लगा दिया हमने। एक भैया फटा काटो जाए यार, उस ही फटा काट लें। और ये भी फटा निकाले कोई नहीं। और ताकि जानवरों को कोई, और ये देखिए बहुत ही खुले जानवर खड़े हैं। शाहजोर मेस में 35 जानवर आ जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 32 हैं, ईजी हो के जानवर जाएंगे। और नंबर 2 ये मक्खी चीनी, नंबर 2, नंबर 3 ये मक्खी चीनी, नंबर 3 60 20 60, नंबर 3। और नंबर 4 वही पकड़ा हुआ है, नंबर 4 4 ते 2 ये बच गए। ये देखिए, ये बगैर सिंगू में। और नंबर 5 अल्लाह दोस्त के नसीब करे, और भी दोस्तों को अल्लाह पाक इस तरह का शौक अता करे अल्हम्दुलिल्लाह। और नंबर 6 पे ये जा रही है माशाल्लाह। और ये जानवर टोटल लोड हो गए हैं 32 अल्हम्दुलिल्लाह। टोटल जानवर हो गए हैं 26 और 6 32 हो गए हैं टोटल जानवर। और ये गाड़ी नंबर है, उसे ही फटे लगाए। और ये देखिए तिरपाल लगा हुआ है आप दोस्तों की आंखों के सामने। और कुछ मैंने अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से लोड किया है, कुछ यहाँ से। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह हर क्वालिटी का जानवर है। मैंने आपको पहले भी कहा है कि मक्खी चीनी हम अलग में रखते हैं और बीतल अलग में रखते हैं, टेडी बकरी अलग में रखते हैं और मुंदरी भेड़ मुंदरे लेले अलग अलग में रखते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हर टाइम हर वैरायटी हमारे पास हर टाइम अवेलेबल है। मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस नादर बलोच कोट फार्म है। आपका जब जी करे आप इजी होके मेरे फार्म का विज़िट करें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से जो चीज़ आपको चाहिए सिर्फ आपको नादर बलोच कोट फार्म पे मिलेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो दोस्त आ सकते हैं 100 बिस्मिल्लाह। पहले तो आप दोस्तों बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप खुद आएँ, आके लाइव जानवर देखें, लाइव आके मेरा फार्म देखें, मज़ा आएगा अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों को जानवर ख़रीदने में। और ये देखिए, ये गाड़ी नंबर है, बाकी आपको अल्हम्दुलिल्लाह ड्राइवर से भी मिलवाएंगे। और हम दुआ मांग रहे हैं कि अल्लाह पाक दोस्त का नसीब करे। अल्लाह आमीन, अल्लाह आमीन, अल्लाह आमीन, अल्लाह आमीन, अल्लाह आमीन, डॉक्टर साहब ये हमारे बुजुर्ग हैं, इनकी दुआ है इंशाअल्लाह ये जानवर खैर व आफियत से पहुँचेंगे। अल्लाह आमीन, अल्लाह आमीन, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। कहाँ पे जा रहे हो साजी? ड्राइवर आप ही हो ना? जी जी, हरिपुर जा रहे हैं हम। ये कहाँ पे खड़े हो और किसके फार्म से कहाँ तक जा रहे हो? डेरा गाजी खान नादर बलोच के फार्म। वहाँ की तरफ देखिए, मोबाइल की तरफ। मैं डेरा गाजी खान नादर बलोच के फार्म पे खड़ा हूँ। मैं यहाँ पर हर किस्म के बकरे बकरियाँ भेड़ें छतरे जो चीज़ आपको चाहिए हर नस्ल की आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और ये कहाँ जा रहे हो भाईजान? मैं इस वक्त हरिपुर जा रहा हूँ। नाम बताए, नाम क्या है? नाम डॉक्टर फारूक। नहीं आप अपना नाम बताएं। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ है। मोहम्मद आसिफ। गाड़ी नंबर बताएं। 2172। 2172। अच्छा, ये किसके पास जा रहे हैं जानवर? ये हरिपुर डॉक्टर साहब के पास जा रहे हैं, डॉक्टर फारूक साहब। डॉक्टर हारून साहब। डॉक्टर हारून साहब के पास जा रहे हैं। और ये ड्राइवर साहब है। गाड़ी नंबर क्या बताया सर जी? 2172। मोबाइल नंबर बताएं। 0300 जी 51 जी 60 572। जी भैया, आपकी कहाँ तक सर्विस है? कहाँ तक जानवर लेकर गए हो आप? सर ये मैं यहाँ से भी नादिर फार्म से मैं ऑल पाकिस्तान पे घूमता रहता हूँ। मैं भी होती रहती है और माल भी। किसी ने आपको कोई कभी कोई आपको किसी ने कोई शिकवा किया कि हमारा? ऑल पाकिस्तान में घूमते रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आज तक कोई शिकायत नहीं आई किसी को। मतलब इंशाअल्लाह आएगी भी नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। और डॉक्टर साहब हमारे बुजुर्गों ने दुआ मांगी है, अल्लाह पाक आपके कारोबार में मजीद इजाफा अता फरमाए और अल्लाह पाक आपके जानवरों में मजीद अल्हम्दुलिल्लाह आपको शौक भी अता करे अल्हम्दुलिल्लाह।
अल्लाह आपके रिज़्क़ में इंशाअल्लाह बहुत बहुत बरकत अता फरमाएगा। हम दुआ गो हैं। और इस वक्त मैं आप दोस्तों इजाज़त चाहूँगा, ज़िंदगी बाकी तो अगली वीडियो में आपके साथ हूँगा। अगर हमारे बुजुर्ग की ये मैसेज और ड्राइवर साहब का मैसेज, दोस्त के ये जानवर, हमारी ये बातें अच्छी हो या बुरी हो, आप दोस्तों को अच्छी लगी हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल नादर बलोच गोट फार्म को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि यार आने वाली इस तरह की नई वीडियो बआसानी बासहूलत आप दोस्तों मेरी वीडियो पर रसाई होती रहे। और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी दुआ गए, आपने भी दुआ करने के अल्लाह पाक दोस्त के नसीब करे। और इंशाअल्लाह ज़्यादा अगली वीडियो में आप दोस्तों के साथ हूँगा। इस वक्त दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।